हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, आप इसको तो पहचानते ही होंगे। ये वही मीवी का M40 डुओपोड्स है जिसकी मैंने वीडियो बनाई थी, जो मुझे काफ़ी अच्छा नहीं लगा था इतना। वैसे सही था साउंड क्वालिटी के मामले में, लेकिन दोस्तों इसके बाद इसमें कुछ दिक्कत आनी शुरू हो गई थी। और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे, अगर आपको इसमें दिक्कत आ रही है, आपको इसकी साउंड प्रॉब्लम में दिक्कत आ रही है और कंपनी से प्रोडक्ट वापस लेने से मना कर रही है, तो वैसे भी मना ही करे क्योंकि कंपनी एक बार बेच के वापस नहीं लेती। कंपनी बस उसकी वारंटी प्रोवाइड करवा सकती है, आपको उसकी सर्विसेज प्रोवाइड करवा सकती है। तो दोस्तों अगर आपको साउंड प्रॉब्लम इसमें आ रही है तो इस साउंड प्रॉब्लम से आप कैसे छुटकारा पा सकते हैं, या कौन से ऐसे तरीके हैं जिसे आप अपना सकते हैं जो कि आपको इसकी साउंड प्रॉब्लम से छुटकारा दिला पाएँ। तो दोस्तों आइए बिना देरी किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि जो मीवी कंपनी है वो इंडिया की है। सबसे अच्छी बात यही है जो कि मुझे अच्छी लगी थी, और ऐसे ही भरोसा करके मैंने मीवी M20 डुओपोड्स भी खरीदे थे। ऐसे ही करके मैंने मीवी M40 डुओपोड्स भी खरीदे हैं, और भी सोच रहा हूँ मैं फ्यूचर में मीवी के और प्रोडक्ट्स भी मंगवाऊँ। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि इसमें जो प्रॉब्लम आई थी उसको मैंने ठीक कर लिया है। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि आपको अगर इसमें साउंड प्रॉब्लम आ रही है, मीवी का M40 डुओपोड्स है जिसमें आपको साउंड प्रॉब्लम आ रही थी। तो दोस्तों अगर इसमें आपको साउंड प्रॉब्लम आ रही थी और आप इसे ठीक करना चाहते हैं, यानी आप निराश हो चुके हैं कि हमने ऐसे खरीद लिया, पैसे वेस्ट गए हैं, तो दोस्तों डोंट वरी, मैं आपको इस वीडियो में ऐसे 2 तरीके बताने वाला हूँ जिससे आप इसे ठीक कर सकते हैं। बस आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप जान पाएँ कि आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों सिंपल सा तरीका है कि बस आपको कुछ नहीं करना। जैसे कि कंपनी कहती है कि कुछ जो डुओपोड्स होते हैं उनको हम रीसेट कर सकते हैं। तो दोस्तों कंपनी को जब मैंने कांटेक्ट किया कि इस प्रोडक्ट के प्रॉब्लम के बारे में, इसमें साउंड प्रॉब्लम आ रही थी, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में अपडेट किया था आपको कि इसमें साउंड प्रॉब्लम आ रही है, इसको मत खरीदो वगैरह वगैरह वगैरह। तो कंपनी से मैंने कांटेक्ट किया, उनको मेल किया। उनको मेल करने के बाद उन्होंने मुझे रिप्लाई किया और उन्होंने मुझे सजेशन दिया कि मैं इसे रीसेट करूं। तो दोस्तों मैंने इसको रीसेट किया। रीसेट करने का प्रोसेस बस यही है कि आप जैसे ही इनमें से दोनों को, दोनों को जब बाहर निकालते हैं और इनको पास पास रखते हैं, तो इनमें से क्या होता है, एक तो ब्लिंक करना बंद कर देता है, यानी एक के साथ कनेक्ट हो जाता है, और जो प्राइमरी ईयरफोन होता है वो ब्लिंक करता रहता है रेड एंड ब्लू कलर में। तो जो रेड एंड ब्लू कलर ब्लिंक कर रहा होता है उसको हमें 6 टाइम टैप करना होता है, 1 2 3 4 5 6। तो 6 टाइम जब उसको टैप करते हैं तो कंपनी कहती है कि वो इस प्रोसेस से रीसेट हो जाता है। और रीसेट होने के बाद क्या होगा वो शुरू से, जैसे कि पहले चल रहा था, बिल्कुल शुरू से एक फ्रेश स्टार्ट उसका हो जाएगा। तो दोस्तों आई थिंक इस प्रॉब्लम से मेरा जो डुओपोड्स है वो तो ठीक हो गया है, क्योंकि मेरे को यही प्रॉब्लम आ रही थी इस प्रॉब्लम से। लेकिन ये भी ऑलमोस्ट 70% ही सॉल्यूशन हुआ था। वो 70% क्यों हुआ था, क्योंकि मैं आपको इस आगे बताऊंगा। दूसरा तरीका है 30% मेरा सॉल्यूशन उसमें हुआ था। तो पहला तो यही हुआ कि मैंने इसको रीसेट किया, और रीसेट करने की प्रोसेस वही थी कि मैं इसको 6 टाइम जो है वो निकाल कर, जो प्राइमरी ईयरफोन है उसको 6 टाइम टैप करना होता है, उसको रीसेट जो है वो हो जाता है। और कंपनी ने जो मुझे मेल सेंड की थी, तो अगर आप वो स्टेप चाहते हैं तो वो स्टेप मैं डिस्क्रिप्शन में अपलोड कर दूंगा। तो दोस्तों जो इसका ये स्टेप था, ये तो था पहला स्टेप। और दूसरा जो स्टेप है वो ये है कि दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे ये ईयर टिप्स होते हैं, और इन ईयर टिप्स के पीछे जो ये आप देख रहे हैं यहाँ पर एक जाली सी होती है, एक छोटा सा कपड़ा सा होता है दोस्तों, जो कि इसको ऑडियो फिल्टर की तरह काम करता है, जो कि डायरेक्ट साउंड हमारे कानों में नहीं आने देता और हमारे जो है वो कानों को जो है वो बचाता है। लेकिन दोस्तों दूसरा तरीका थोड़ा सा जुगाड़ू है, जो कि मैंने ठीक जिसकी वजह से किया था। जैसे कि ये रीसेट करने के बाद मुझे साउंड ऑलमोस्ट सही आ रही थी, इम्बैलेंस नहीं हो रहा था। लेकिन दोस्तों क्या हुआ कि जब मैंने इसके ऑडियो फिल्टर निकाले तो क्या हुआ कि जो 30% प्रॉब्लम थी वो भी सॉल्व हो गई सॉल्व। लेकिन एक छोटी सी प्रॉब्लम जो है वो आपको इसमें आ सकती है कि जैसे कि आपने इसमें ऑडियो फिल्टर हटा दिए तो डायरेक्ट साउंड जो ड्राइवर से आपके कानों में आएगी, और कान में आने के बाद जो साउंड है वो आपको डिस्टर्ब कर सकती है थोड़ा सा, अगर आप इसको 100% वॉल्यूम पर सुनते हैं तो। जी हाँ,
अगर आप इसके ऑडियो फिल्टर यानी वो जो झिल्ली सी होती है, वो जाली सी होती है जो ईयर टिप्स के पीछे, अगर आप उसको हटा देते हैं तो वो थोड़ा सा आपको इरिटेट कर सकती है वो साउंड। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि अगर आप ऐसा करते हैं मेरी तरह, तो आप इसे 70 to 80% वॉल्यूम से ज़्यादा ना सुने, क्योंकि ये आपके कान को जो है वो ख़राब कर सकती है। वैसे तो ईयरफोन्स लगाने नहीं चाहिए कि मतलब कान को तो ख़राब करते ही हैं, लेकिन हाँ इतना सेफ्टी हम ज़रूर बरत सकते हैं कि हम इसको लॉन्ग टाइम तक यूज़ कर पाएँ और हमारे कान ज़्यादा ख़राब ना हो। तो इसके लिए मैं आपको ये सेफ्टी टिप दे रहा हूँ कि आप इसको सिर्फ 70 to 80% वॉल्यूम पर सुने अगर आपने इसकी जाली हटाई है तो। वो जाली मैंने क्यों हटाई, क्योंकि क्या होता है कि कई बार हमारा जो कान का जो मैल होता है या कान का वैक्स वगैरह होता है, जो चिप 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 जो होता है, वैसे मैं अपने कान साफ रखता हूँ लेकिन फिर भी पता नहीं कैसे हो गया, तो वो जो जाली में जाकर लग गया था। तो इसकी वजह से क्या हुआ था कि जो साउंड है वो ब्लॉक कर रहा था उसको, तो साउंड ब्लॉक होने की वजह से मुझे इम्बैलेंस साउंड थोड़ी सी और आ रही थी। वैसे 70% जो है वो ठीक हो चुका था रीसेट प्रोसेस से, लेकिन जो बाकी की जो 30% बची थी वो इसकी वजह से इम्बैलेंस हो रही थी, तो मैंने इनको निकाल ही दिया। तो निकालने के बाद जब मैंने इनको लगाया, यूज़ किया, तो इट वाज गुड, इट साउंड्स गुड, साउंड की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी थी। लेकिन जब मैंने जैसे ही इसको 100% वॉल्यूम पे किया तो थोड़ा सा कानों में चुभने लगी, जो कि पहले नहीं हो रहा था। पहले इसलिए नहीं होता कि ऑडियो फिल्टर इसमें लगे हुए थे। तो जैसा कि कुछ अब मैंने आपको बता दिया कि आप आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को ठीक करना है, कैसे आप इस प्रोडक्ट से आई ऑडियो क्वालिटी को ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि मैं आपके सामने ऐसी वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली बार नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम एंड टेक केयर।